नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आज हम बात करेंगे कंप्यूटर पर। आज हम एनवीडीए स्क्रीन रीडर पर बात करने वाले हैं। पहले तो आप ये बताइएगा आप कैसे हैं, आपके हाल चाल। और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो पे लाइक कर दीजिएगा और वीडियो पे कमेंट भी कर दीजिएगा। आज हम एनवीडीए के एक एड ऑन के बारे में बात करेंगे। एड ऑन का नाम है नेविगेशन साउंड इफेक्ट्स। बहुत शानदार एड ऑन है। इस एड ऑन में आप भी चाहते हैं कि आपके कंप्यूटर में साउंड आए जब आप नेविगेट करें। Recite mic and disk Excel set disk and mic rock boost micros note net set zoom wireless zoom set net जैसे मैंने अभी इतना नेविगेट किया तो कोई भी साउंड नहीं आ रहा, नॉर्मल चल रहा है एनवीडीए। हम चाहते हैं कि जब हम एनवीडीए में नेविगेट करें तब एक साउंड आए, तो इसके लिए एक एड ऑन है बहुत शानदार। तो rock उस एड ऑन के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। एड ऑन का नाम क्या है वो तो मैंने बता ही दिया है आपको। तो चलिए बिना वक्त कमाए वीडियो स्टार्ट करते हैं। ओपन करेंगे एनवीडीए मेन्यू, mouse tracking nvda menu इंसर्ट प्लस एन करके एनवीडीए मेन्यू मैंने ओपन कर लिया है। डाउन एरो करेंगे, preferences sub menu p ऑप्शन मिल रहा है प्रेफरेंसेस सब मेन्यू पी। एक और डाउन एरो करेंगे, tool sub menu यहाँ t पे एक ऑप्शन मिल रहा है टूल सब मेन्यू टी। सिंपल राइट एरो करेंगे, view log l यहाँ पे ऑप्शन मिल रहा है व्यू लॉग एल। डाउन एरो करेंगे, speech viewer s स्पीच व्यूअर एस। यहाँ पर हमें एक ऑप्शन ढूंढना है एड ऑन स्टोर ए। add on store एड a ऑन स्टोर ए का मिल गया, सिंपल एंटर करेंगे add on और okay button ओके कर देंगे। add on अब क्या करेंगे, हमारे सामने एड ऑन स्टोर ओपन हो चुका है। अब हम कंट्रोल टैब प्रेस करेंगे, caps lock on caps lock tab control updatable add-ons tab यहाँ पे selected अपडेटेबल एड ऑन टैब सेलेक्ट है, एक और राइट एरो करेंगे, available add-ons tab selected अवेलेबल एड ऑन टैब सेलेक्टेड। यहाँ पर टैब दबाएंगे, caps lock on cap channel combo box stable collapse alt ये plus चैनल n है स्टेबल। यहाँ पे स्टेबल चैनल के जो स्टेबल एड ऑन है वही अपन को देखने को मिलेंगे। include incompatible add-ons checkbox not checked alt plus I इंक्लूड अनकम्फर्टेबल एड ऑन चेकबॉक्स नॉट चेक्ड। ठीक है, टैब दबाएंगे, search edit alt plus s यहाँ blank पे हम एनवीडीए के एड ऑन का नाम जो वो सर्च कर सकते हैं। ठीक है, टैब दबाएंगे अपन, available add-ons list alt plus A access 8 math status यहाँ पे available बहुत सारे एड ऑन हैं। तो एक बात का खास ख्याल रखें, आप कोई भी एड ऑन इंस्टॉल करें तब आप अपने कंप्यूटर में इंटरनेट कनेक्शन रखें। तो मेरा कंप्यूटर वाईफाई से कनेक्टेड है, तो सिंपल हम अपन एन प्रेस करेंगे जिससे हमारा फोकस जो है नेविगेशन साउंड इफेक्ट्स पर चला जाए। N navigation sound effects status available version 1.5.1 channel stable publisher Ahmet Sami 85 of ये रहा 174 85 नंबर पर एड ऑन नेविगेशन साउंड इफेक्ट्स। सिंपल इस पर एप्लीकेशन की प्रेस करेंगे। ठीक है, तो एप्लीकेशन की अपन यहाँ पर प्रेस करते हैं, context menu कॉन्टेक्स्ट मेन्यू ओपन हो चुका है। एक बार डाउन एरो करेंगे, install I इंस्टॉल आई का बटन मिल रहा है, सिंपल एंटर करेंगे। add-on store available add-ons stable dialog navigation sound effects available add-ons list alt plus A navigation sound effects status downloading available version 1.5.1 channel stable publisher Ahmet Sami 85 of 174 navigation sound effects status downloaded pending install हमारा एनवीडीए का जो एड ऑन है वह डाउनलोड हो चुका है। अब टैब टैब दबाएंगे, caps lock caps description actions other than install for close क्लोज का button बटन मिल रहा है, सिंपल स्पेस करेंगे। space add-on installation dialog installing one add-on please wait add-on store restart nvda dialog यहाँ changes पे or अपने को एनवीडीए रिस्टार्ट करने को बोल रहा है, तो सिंपल हम एनवीडीए को रिस्टार्ट करेंगे और हमारा एनवीडीए का जो एड ऑन है जिसका हमने अभी डाउनलोड किया है चालू हो जाएगा। no yes button alt यस plus पे y स्पेस करेंगे। space
एनवीडिया को चालू होने देते हैं। अभी हमारा एनवीडिया का जो एडॉन है ये एक्टिवेट हो जाएगा। Loading NVDA. Please wait. Desktop list. Rocket Broadcaster 2 of अभी 27. आपको एनवीडिया के एडॉन की आवाज़ आ रही होगी। अब नेविगेशन साउंड जो वो चालू हो गई है। ये एडॉन मैं पहले के वीडियोस में इस्तेमाल करता था और अभी भी करता हूँ। और मेरे पास कमेंट है, सर आप ये जो एडॉन इस्तेमाल करते हैं ये एनवीडिया में जो साउंड आ रही है कौन सा एडॉन है, इसके बारे में थोड़ा बताइए। तो मैंने सोचा इस पर वीडियो बना देते हैं। Recycle bin 3 of 27. Microsoft Edge 4 of 27. NVDA 5 of 27. Right click. Pay pop-up. View collect. Refresh E3. बहुत Desktop. शानदार एडॉन है। अब इस एडॉन की कुछ सेटिंग्स है वो भी देख लेते हैं। सिंपल ओपन करेंगे एनवीडिया मेन्यू Mouse track. Mouse track. NVDA. और डाउन एरो करेंगे। Preferences sub menu P. प्रेफरेंसेस सब मेन्यू पी का ऑप्शन मिल रहा है, राइट एरो करेंगे। Settings सेटिंग्स S. एस का बटन मिल रहा है, एंटर करेंगे। NVDA setting. यहाँ पर Space. एनवीडिया सेटिंग्स। अब एम प्रेस करेंगे जिससे हमारा फोकस जो है नेविगेशन साउंड इफेक्ट्स पर चले जाए। N. Navigation sound 17 of 18. नेविगेशन साउंड्स मिल रहा है। यहाँ पर सिंपल टैप दबाएंगे। Navigation sounds property page. Select sound default यहाँ collapse. से हम नेविगेशन साउंड जो वो चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर कुछ साउंड है जैसे डिफॉल्ट, G2O sound. जीसीओ साउंड, यानी जो कमेंट्री स्क्रीन रीडर में बाय डिफॉल्ट होता है वो, KF. के एफ, Talkback. टॉकबैक, Voiceover. वॉइस ओवर। ठीक है, Talk G तो मुझे default. जैसे डिफॉल्ट रखना है तो मैं डिफॉल्ट रखूंगा और टैब दबाएंगे। Say roles not checked. से रोल्स नॉट चेक्ड, ये किस काम का है बताते हैं। जैसे मैंने अभी एनवीडिया मेन्यू ओपन किया तो इसने बोला सिर्फ एनवीडिया, इसने मेन्यू नहीं बोला। तो चाहते हैं कि ये ऐसे बोले एनवीडिया मेन्यू, कॉन्टेक्स्ट मेन्यू, नहीं तो इसे सिर्फ कॉन्टेक्स्ट ही बोलेगा अगर इस ऑप्शन पर नॉट चेक्ड होगा। अगर आप इस पर चेक करेंगे तो ये ओके बटन, कैंसिल बटन, अप्लाई बटन, कॉन्टेक्स्ट मेन्यू, एनवीडीए मेन्यू, ये सभी अनाउंस करेगा। तो मैं नहीं चाहता कि ये बोले, तो इस पर मैंने नॉट चेक कर रखा है। आप चाहो तो इस पर चेक कर सकते हो, बाय डिफॉल्ट ये नॉट चेक ही रहता है। Say states checked. से स्टेट चेक यानी Say states checked. कोई चेक बॉक्स चेक है तो वहाँ पर आप स्पेस बार करें तो ये बोले चेक्ड या फिर नॉट चेक्ड, ये वैसे बोले या फिर ना बोले। अगर बोले तो आप इस पर चेक रखें, अगर ना बोले तो आप इस पर नॉट चेक रख सकते हैं। तो मैं तो बोलूँगा आप इसको चेक ही रखें। Navigation sounds checked. नेविगेशन साउंड चेक। अब जैसे अभी मैं नेविगेट कर रहा हूँ टैब की से या फिर अप डाउन एरो से, तो ये जो साउंड आ रही है क्या साउंड प्ले होना चाहिए जब हम नेविगेट करें। अगर प्ले होना चाहिए तो इस पर चेक रखें। ठीक है, Keyboard typing sound checked. कीबोर्ड टाइपिंग साउंड, जब हम कीबोर्ड पर टाइप करें जब तब जो साउंड आए वो जो कीबोर्ड का साउंड है वो प्ले होना चाहिए नहीं होना चाहिए। तो होना चाहिए तो इस पर चेक रखें। Enable typing sound in text boxes only not checked. अनेबल टाइपिंग साउंड ओनली टेक्स्ट बॉक्स इज नॉट चेक्ड, यानी ये जो टाइपिंग साउंड है ये सिर्फ टेक्स्ट बॉक्स में ही हो और बाकी जगह हम जैसे ए लिखें, एस लिखें या फिर कुछ भी लिखें तो वहाँ पर ये टाइपिंग साउंड प्ले होना चाहिए या फिर नहीं होना चाहिए, या फिर ये सिर्फ नोटपैड में, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में या फिर टेक्स्ट बॉक्स जहाँ पर भी है वहाँ पर ये सिर्फ प्ले हो। तो यहाँ पर मैंने ये टाइपिंग वाला सभी जगह सेट कर रखा है। ठीक है, टैब दबाएंगे। Caps lock on cap. Select typing sound 1 blue switch यहाँ पे collapsed. टाइपिंग साउंड मिलते हैं, वन ब्लू स्विच, जब भी हम कुछ टाइप करें माय नेम इज विजय भानु या फिर कुछ भी, तब जो टाइपिंग साउंड आए वो कौन सा आना चाहिए, डिफॉल्ट है 2 red switch. टू रेड स्विच, 3 brown थ्री switch. ब्राउन स्विच, ये टाइपिंग साउंड के नाम है ना। Android keyboard 1. एंड्रॉयड कीबोर्ड 1, Android keyboard एंड्रॉयड 2. कीबोर्ड 2, Classic typewriter. क्लासिक टाइपराइटर, iPhone keyboard. आईफोन कीबोर्ड, Perkins Braille. परकिम्स ब्रेल, Samsung 1. सैमसंग 1, Samsung 2. सैमसंग 2। यहाँ पर ये कुछ साउंड है, कितने टोटल गिन लेते हैं अपन। Sapper iPhone and 321.
2, 3, Tourette's with 4, 3 brow 5, Android 6, Android 7, Classic 8, iPhone 9, Perkins Samsung 1 10 यहाँ Samsung पे 2 पूरे 10 टैपिंग साउंड अपन को मिलते हैं, ठीक है? Samper iClan and for Tourette's 1 तो boost जो with भी आपको रखना है वो आप रख सकते हैं। टैब दबाएँगे, open sounds folder ओपन साउंड फ़ोल्डर, यहाँ से आप साउंड फ़ोल्डर ओपन करके कुछ कस्टमाइज़ वगैरह कर सकते हैं। donate डोनेट, ओके, OK कैंसल, cancel apply Alt plus A अप्लाई कर देंगे। space अब pressed जैसे cat मुझे ये नेविगेशन साउंड चेंज करना है तो अपन क्या करेंगे? navigation sounds property page select sound यहाँ default पे collapse सिलेक्ट साउंड मिल रहा है, तो डिफ़ॉल्ट यहाँ पर सिलेक्ट है। G2O sounds KF जैसे मुझे talkback टॉक बैक नहीं, सॉरी, वॉइस ओवर voiceover रखना है, तो वॉइस ओवर पे फोकस है मेरा। अब 2 बार शिफ्ट टैप करेंगे, cat apply Alt अप्लाई plus है, सिंपल स्पेस करेंगे। space अब pressed हमारा ये category जो नेविगेशन साउंड है ये चेंज हो गया। navigation say rolls not says nav OK cancel apply तो category apply cat navigation अपने sounds डिफ़ॉल्ट ही रखते हैं, talk KG डिफ़ॉल्ट ही ठीक है। cat apply space pressed apply OK space desktop तो ये था एक छोटा-सा वीडियो और कैसा लगा आप लोगों को बताइएगा। उम्मीद करूँगा अच्छा लगा और कुछ नया सीखने को मिला होगा एनवीडीए के बारे में। एक नए ऐड ऑन के बारे में आपको जानने को मिला होगा। तो यही था आज का एक छोटा-सा वीडियो, बताइएगा कैसा लगा? और एक और हमारे पास शानदार ऐड ऑन है, उस पर भी जल्दी वीडियो लेकर आएँगे। तो मैं था आपका दोस्त विजय भानु, मिलूँगा किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में। तो मिलते हैं अब आपसे कल, तब तक के लिए आप अपने दोस्त विजय भानु को दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।